सारे बच्चे सड़क पे हैं। देखो स्ट्रीट डॉग कितने सारे हैं जिनको कपड़े पहनाए हुए हैं सड़क के उस पार। ये बच्चे सारे सबने कपड़े पहने हुए हैं, आप देख सकते हैं ऑन रोड। ये भी अकेले ही हैं, इनको भी अपना ध्यान खुद रखना पड़ता है। कितनी तेज़ी से गाड़ियां जा रही हैं और इनको अपना ध्यान खुद ही रखना पड़ेगा। सड़क के किनारे पर हैं। गाड़ी को थोड़ा सा ध्यान से चलाएं क्योंकि डॉग है सड़क पर। ये बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं, इनको अभी इतनी समझ नहीं है कि सड़क पे कैसे चलना है। बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं जिन्होंने ये कपड़े पहने हुए हैं। काफ़ी सारे अच्छे लोग भी हैं दुनिया में जिन्होंने डॉग को कपड़े पहनाए हैं। डॉग लवर्स और फेमस डॉग लवर्स हैं इस टाइम ऑन रोड, जो डॉग के लिए काम करते हैं, डॉग को कपड़े पहनाते हैं। काफ़ी सारे लोग दिखावा नहीं करते क्योंकि आप ऑन रोड वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है क्योंकि ये सेफ़ नहीं है। ये आप देख रहे हो डॉग्स यहाँ से दिखाई दे रहे हैं, 1 2, बाकी उधर साइड पे बैठे हुए हैं। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है इस टाइम, 4 बज रहे हैं, 4 बजे का टाइम है। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, लोग ऑन रोड हैं तो थोड़ा सा ध्यान से चलाएं। निवेदन है आपसे, रिक्वेस्ट है। गाड़ी, स्कूटर, बाइक, ऑटो सब ध्यान से चलाएं। सड़क पे डॉगी है, ये सभी लोग नहीं समझते, बहुत कम लोग समझते हैं। मैं अभी वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी। इस साइड ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। इधर पेट्रोल पंप है, पेट्रोल पंप आप देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा ट्रैफिक वाला रोड है ये, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक वाला। यहाँ पे समझ के, सोच समझ के गाड़ी चलाने की ज़रूरत है। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी में चलता है यहाँ पर, तो इसीलिए थोड़ा सा ध्यान रखें। थैंक यू। मुझे डर लगता है कहीं मेरा कोई फ़ोन ही छीन के ना भाग जाए, दिमाग में थोड़ा सा डर रहता है। ये देखिए वो डॉग उस साइड चले गए हैं पार्क की तरफ। पूरा वीडियो देखिएगा, फुल वीडियो वॉच। थैंक यू।